लास्ट टाइम हमने मोशन टू डायमेंशन पढ़ना स्टार्ट किया था एंड फर्स्ट अमंग दैट वी स्टडीड द प्रोजेक्टाइल मोशन। सो इन प्रोजेक्टाइल मोशन वी थ्रो अ पार्टिकल फ्रॉम द ग्राउंड दिस मेक्स एन एंगल थीटा। थीटा इज कॉल्ड द प्रोजेक्शन एंगल और इनिशियल वेलोसिटी लेट अस से यू से थ्रो किया गया है। So particle makes a parabolic path. That's what we have seen. इसका पाथ एक पैराबोला होता है। Starting from here, you can take this horizontal line as the x-axis, and vertically above as the y-axis. You can take two components of the velocity, u cos theta and u sin theta. Then we have defined three terms for it. First is time of flight, that is 2u sin theta by g. Then range, that is u square sin 2 theta by g. And maximum height, that is u square sin square theta by 2g. This thing is called the height. The maximum height and the distance from here to the here is called the range, and total time that the particle is in the air is called the time of flight. Besides that, किसी भी general point पे, let us say the velocity is v. Velocity is v and इसका component लेते हैं, let us say अभी जो angle बन रहा है horizontal से, that is alpha. So we can write v cos alpha and v sin alpha. So v sin alpha is our vertical velocity vy, and v cos alpha is our horizontal velocity vx. So we can write tan alpha is vertical velocity upon horizontal velocity vy by vx. So vy is u sin theta minus gt, and vx ko likh sakte hai simply u cos theta. So at any instant, if the angle is alpha, we can relate tan alpha with the time. We can relate this tan alpha with the time. And the equation of trajectory. So an easy way to memorize equation of trajectory is to write it in this form: y is equal to x tan theta 1 minus x by r. This is the equation of trajectory, which is a parabola. Parabola mein x square coefficient is negative. So by comparing the equation of the parabola with the other quantities, we can calculate everything about the parabola. Everything about the projectile motion. And today our main focus will be to solve problems on projectile motion as well as other areas of two-dimensional motion jahan pe ye sare concepts hum apply kar sakte hain. Ek simple sa idea hai ki x ka motion alag study karna hai, y ka motion alag study karna hai, because i cap ko i cap mein hi add kar sakte hain aur j cap ko j cap mein hi add kar sakte hain. After you are done noting, solve this question. Take g as 10 meter per second square, or 53 degree angle apna special triangle wala hai. So sine 53 is 4 by 5, cos 53 is 3 by 5.
एक एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एज 10 मीटर पर सेकंड स्क्वेयर। नमन कैन यू टेल मी द आंसर फॉर टाइम ऑफ लाइट कितना आ रहा है? फोर फोर क्या सेकेंड सेकेंड्स। हाइट कितना आ रहा सर, हाइट अभी आने वाला है, बस है? ओके ओके इनपुट मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। ठीक है ठीक हो जाए तो देन टेल मी। तो हाइट इज 40 मीटर्स, हाइट इज 40 मीटर्स एंड रेंज रेंज हम तेरे हाइट तो मुझे गलत लग रहा है। यू स्क्वेयर साइन स्क्वेयर थीटा बाई 2g है। तो वो मैंने जी ले लिया, 2 नहीं लिया था। हाँ तो 2g लेंगे तो 20 मीटर आएगा आंसर। हाँ, 2G लेंगे तो 20 आएगा, मैंने नाम मिस्टेक कर दिया। ठीक है रेंज बताना है फटाफट कैलकुलेट कर लो। रेंज 40 मीटर्स, कितना 40 मीटर्स रेंज? 40 आ रहा है। अरे साइन 53 4/5 है, कॉस 53 3/5 है। फॉर्मूला क्या होता है रेंज का? यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा जी। साइन 2 थीटा बाई जी। साइन 2 थीटा को लिखते हैं हम 2 sin थीटा कॉस थीटा। ये फॉर्मूला लगा रहे हैं। फिर से सॉल्व करना करेक्ट आंसर लाने। नेक्स्ट क्वेश्चन इज टी इज इक्वल टू 0 पे पार्टिकल को थ्रो किया गया था। टी इज इक्वल टू 4 सेकेंड पे पार्टिकल पॉइंट ए पे है, पार्टिकल पॉइंट ए पे है एंड टी इज इक्वल टू 9 सेकेंड पे इट इज रीचिंग बैक टू द ग्राउंड। सो यू हैव टू फाइंड कि टी इज इक्वल टू 4 सेकेंड पे पार्टिकल की हाइट कितनी है एंड देन यू हैव टू फाइंड द मैक्सिमम हाइट ऑफ द पार्टिकल। तो 60 मीटर रेंज, रेंज इज 60 मीटर इज करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन में 4 सेकेंड पे कितनी हाइट पे था और मैक्सिमम हाइट पार्टिकल की कितनी है दोनों कैलकुलेट करना है। अभी जब तक नहीं बोला जाए जी को 10 ही लेना है हमेशा। भारवी कैन वी टेल वी द आंसर फॉर दिस वन? स्मॉल एच कितना आ रहा है? तो नहीं समझो। अच्छा क्वेश्चन नहीं समझा या सॉल्यूशन कैसे होगा ये नहीं समझा? सॉल्यूशन ओके निर्मित कैन यू टेल मी द आंसर? सर, आई एम ट्राइंग। सी यहाँ पे पार्टिकल 4 सेकेंड पे यहाँ पे था, 9 सेकेंड पे वापस इट इज एट द ग्राउंड। तो टाइम ऑफ फ्लाइट पता है, वी नो द टाइम ऑफ फ्लाइट। टाइम ऑफ फ्लाइट पता है तो 2u sin थीटा बाई जी। यू साइन थीटा ही हमारा वर्टिकल वेलोसिटी है, इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी। तो यहाँ से यू वाई तो आराम से आ जाएगा। अगर वर्टिकल वेलोसिटी आ गया इनिशियल तो 4 सेकेंड बाद कितनी वर्टिकल वेलोसिटी है वो भी निकाल सकते हैं। और 4 सेकेंड बाद पार्टिकल कहाँ पे होगा हाइट वो भी निकाल सकते हैं। इसमें हॉरिजॉन्टल मोशन का रोल नहीं है, इसमें वर्टिकल मोशन का ही रोल है। कैन यूज दिस फॉर्मूला एच इज इक्वल टू यू वाई टी माइनस हाफ जी टी स्क्वायर। यहाँ पे टी इज इक्वल टू 4 सेकेंड ले लेंगे तो विल गेट हाइट एट टी इज इक्वल टू 4 सेकेंड।
एंड मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला होता है यू स्क्वेयर साइन स्क्वेयर थीटा बाई 2g। तो u साइन थीटा ही हमारा वर्टिकल इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी है, तो ये यू वाई स्क्वायर बाई 2g लिख के भी सॉल्व कर सकते हैं। तो सेम थिंग यहाँ पे y के मोशन को ही देखना था सिर्फ, x का मोशन इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर टाइम ऑफ फ्लाइट, x का मोशन इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर द मैक्सिमम हाइट, एंड x का मोशन इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर हाइट एट एनी टाइम। इस क्वेश्चन में हम रेंज नहीं निकाल सकते क्योंकि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी को गिवन नहीं है। ध्यान रखना है टाइम ऑफ फ्लाइट और मैक्सिमम हाइट दोनों सिर्फ वर्टिकल मोशन पे डिपेंड करते हैं। सर 100 मीटर स्मॉलेस्ट 100 मीटर आते निर्मित यू आई कितना आ रहा है? यू आई 45 स्मॉल एच स्मॉल 180 माइनस 80 That is 100 meters, yeah. And capital H. So वो find करना। Okay. वो 101.25 मीटर अदर स्टूडेंट्स किसी को कोई डाउट है? नो सर। ओके और कुछ क्वेश्चंस करते हैं इसका। इसमें ध्यान रखना है कि एक्स का मोशन अलग वाई का मोशन अलग, और वन मोर थिंग इज दैट जो वेलोसिटी का डायरेक्शन है किसी भी इंस्टेंट पे वो डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड नहीं करेगा, वो सिर्फ वर्टिकल वेलोसिटी और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी पे डिपेंड करेगा। इसलिए जो अल्फा है अल्फा विल ओनली डिपेंड ऑन द वर्टिकल वेलोसिटी एंड हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी एट एनी टाइम। सो वर्टिकल वेलोसिटी होता है u sin theta minus gt और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इज u cos theta। So suppose a particle is projected with initial velocity 20 meters per second at an angle 60 degree with horizontal. So at what time is what time the particle is
पार्टिकल्स वेलोसिटी इज मेकिंग. Forty-five degree with the horizontal. Forty-five degree above horizontal. And second is 45 degree below horizontal. Find, also find x and y coordinate at these times. Of course, taking this as the origin. Aditi, can you tell me T1, jab angle 45 degree ho, above horizontal? So wait, I'm calculating it. Okay. सर इसमें सर इसमें प्रॉब्लम आ रहा है. अच्छा सी वी कैन राइट टैन 45 इज इक्वल टू बी वाई बाय बी एक्स का. हाँ सो बी वाई को लिख सकते हैं 20 sin 60 minus gt. Vertical velocity hai, so u sin theta minus gt. Horizontal velocity that will be 20 cos 60. Asa maine galti se sin 45 aur cos 45 le liya. Achha achha. Nahi theta to initial velocity hai to at least take as 60. By vx that will be cos 45 by sin. ठीक है, tell me the time t1, calculate it. Sir, 45 below horizontal, negative tan 45 minimum. Yes, yes. Tan of minus 45, that will be equal to minus tan 45. सर माइनस क्यों लेना है टैन 45? बिकॉज इट इज बिलो द हॉरिजॉन्टल. तो वी एक्स तो अभी भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, वी वाई नेगेटिव आएगा. वी वाई नेगेटिव आएगा. वी एक्स अभी भी पॉजिटिव है, वी एक्स हमेशा पॉजिटिव रहेगा, बट वी वाई नेगेटिव आएगा. तो फिर माइनस वी वाई डिवाइड बाई वी एक्स होगा ना.
वी वाई हमारे फॉर्मूला में ही नेगेटिव आएगा. सी एक्सेलरेशन नेगेटिव है तो टाइम बढ़ेगा तो फिर एक टाइम के बाद वेलोसिटी अपने आप नेगेटिव आ जाएगा. तो माइनस वी वाई वी एक्स नहीं देना, वी वाई अपने आप ही नेगेटिव आएगा वैल्यू पुट करेंगे. अदिति T1 कितना आ रहा है सर? √3 - 1 आ रहा है. निर्मित इतना ही आ रहा है क्या? हाँ सर. अच्छा ठीक है, ये सेकंड पार्ट रहने देते हैं क्वेश्चन का, काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा. नो नीड टू कैलकुलेट एक्स एंड वाई, पता होना चाहिए कि ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं. दैट्स इट. और T2 कितना आया? √3 + 1 is correct. And unit will be of course second. तो x और y ये इस फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं. √2 + 1/2 AT² दोनों में x का मोशन अलग, y का मोशन अलग. नो नीड टू कैलकुलेट बिकॉज नंबर ऐसा है कि कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, बट पता होना चाहिए, मेथड पता होना चाहिए. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, पे अटेंशन हियर. सो एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया गया एट T = 0 पे with some velocity. So, इतना गिवन है कि T = 2 seconds पे, at T = 2 seconds, the particle is making 45 degree with horizontal. And T = 4 seconds पे, particle की velocity is becomes horizontal. It is at the maximum height. Itna rate pata hai, 2 seconds pe it is making 45 degree, 4 seconds pe it is making 0 degree with the horizon. You have to find initial velocity, find velocity of projection. After finding velocity of projection, also find time of flight, maximum height and range. And then write equation of trajectory. जितना टाइम ग्राउंड से मैक्सिमम हाइट तक जाने में लगेगा उतना ही टाइम मैक्सिमम हाइट से ग्राउंड तक आने में लगेगा. ऊपर जाने में 4 seconds लगा तो वापस आने में भी 4 seconds लगे. तो टाइम ऑफ फ्लाइट तो बड़ा इजीली लिख सकते हैं कि इट इज 8 seconds विदाउट एनी वरी. एंड दिस इज इक्वल टू 2u sin θ/g, दैट इज 2u y/g. सर टाइम 8 seconds कैसे? टाइम ऑफ फ्लाइट ऊपर जाने में 4 seconds लगा टाइम, तो नीचे आने में भी 4 सेकेंड ही लगेगा.
वर्टिकल वेलोसिटी यू वाई से, वर्टिकल वेलोसिटी यू वाई से जीरो होने में टाइम लगा 4 सेकेंड, फिर वर्टिकल वेलोसिटी जीरो से माइनस यू वाई होने में भी टाइम 4 सेकेंड ही लगेगा, बिकॉज एक्सेलरेशन कॉन्स्टेंट है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में वेलोसिटी लीनियरली वैरी करती है. Vaishnavi, tell me the value of vertical velocity and horizontal velocity. वर्टिकल वाला 20 आ रहा है, UY is 40 and UX is 20. And resultant कितना आ जाएगा? There is one thing that we can do. यहाँ पे 20 दोनों में आ रहा है तो 20 कॉमन ले सकते हैं बाहर. रूट ओवर 1 square plus 2 square रह जाएगा फिर. 20 square कॉमन ले सकते हैं यहाँ से. जस्ट अ कैलकुलेशन ट्रिक. 20 square कॉमन ले लिया तो 1 plus 2 square रह जाएगा. तो दैट विल बी 20√5 meter per second. ओके और रेंज को क्या लिख सकते हैं? रेंजेस, अच्छा रेंज को ये फॉर्मूला होता है 2u sin theta u square sin theta. तो मैं u sin theta और u cos theta लिख सकता हूँ डिवाइडेड बाय g. तो डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हैं 2ux uy by g. दैट इज वन वे टू डू इट. और एक और तरीका लगा सकते हैं, अगर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी पता है ux, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी को टाइम ऑफ लाइट से मल्टीप्लाई करते, तो यहां से भी अपना रेंज आ जाएगा. जस्ट डिफरेंट वेज टू फाइंड द रेंज. रेंज सिर्फ रेंज हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी पर डिपेंड करता है और टाइम ऑफ लाइट पर डिपेंड करता है. टाइम ऑफ लाइट वर्टिकल वेलोसिटी पर डिपेंड करता है. कितना आ रहा है रेंज वैष्णवी, टेल मी. 160 meter. एंड हाइट कितना आ रहा है? 40. 40. 40, श्योर. यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा को हम यू वाई स्क्वायर बाई 2g भी लिख सकते हैं डायरेक्टली. थीटा की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं ना? थीटा की वैल्यू या फाइंड आउट कर सकते हैं. टैन थीटा लिख सकते हैं यू वाई बाई यू एक्स, वहां से भी कर सकते हैं. बट ये थोड़ा लंबा मेथड हो जाता है. यू वाई इज 40, ux is 20, तो tan theta 2 आ गया. अच्छा tan theta पता है तो sin theta cos theta निकाल सकते हैं. ये theta हो गया, tan theta 2 है मतलब 2 by 1 है, तो 2 by 1 है, तो ये वाला side आ जाएगा root 5. तो यहाँ से sin theta cos theta भी निकाल सकते हैं. तो method वो भी correct है, मैं इस पूरे formula में u sin theta cos theta put करके फिर solve करते हैं, but थोड़ा ज़्यादा time लगता है इसमें. और किसी को कोई डाउट इसमें? सर ये यू कैसे निकाला? यू हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी पता है, वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी पता है, तो रिजल्टेंट क्या होगा? हॉरिजॉन्टल प्लस मीन्स वेक्टर में पढ़ा था ना, यू वेक्टर इज इक्वल टू यू एक्स आई कैप प्लस यू वाई जे कैप.
मॉड ऑफ यू क्या लिखते हैं, मॉड ऑफ यू लिखते हैं रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, तो यहाँ पे यू एक्स स्क्वायर प्लस यू वाई स्क्वायर रिजल्ट मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं वेक्टर का, वही है ये। और कोई क्वेश्चन? अच्छा इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी क्या लिख सकते हैं इसके लिए? दैट विल बी एक्स टैन थीटा वन माइनस एक्स बाय आर, ये फॉर्मूले से बड़ा इजी हो जाता है। सो टैन थीटा टू आया था तो टू एक्स, रेंज आया था 160, लाइक दिस वी कैन राइट। ओपन करना चाहे तो ओपन भी कर सकते हैं, टू एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बाई एट, दैट इज द इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी, वाई इक्वल्स टू टू एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बाई एट। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट नेगेटिव, वैस उल्टा वाला पैराबोला है। अच्छा एक्स और वाई में रिलेशन हो तो इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी होगा, ध्यान रखो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सपोज इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी गिवन है, वाई इज इक्वल टू रूट थ्री एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू, सो फाइंड इनिशियल वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन, then tan theta, then r, these three things you have to find. Sir, r to 2 hoga. Nahi, nahi. x tan theta पहले कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे अंदर वन आना जरूरी है ब्रैकेट में कॉमन लेने के बाद। रूट थ्री एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पे वन आएगा, तो रिमेनिंग कितना आएगा उस पर डिपेंड करेगा। Arjun, can you tell me the value of range? Arjun, can you hear me? Yes, sir. Range की value पता है क्या? नहीं सर। अच्छा सी रूट थ्री एक्स कॉमन ले लिया, वी कैन राइट दिस एज वन माइनस एक्स बाई टू रूट थ्री, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आ जाएगा। सो वन आने के बाद वी कैन कंपेयर इट विद द इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी, दैट इज एक्स टैन थीटा वन माइनस एक्स बाई आर। फ्रॉम हियर आई कैन राइट द रेंज एज टू रूट थ्री and the tan theta can be written as root 3. This theta ki value 60 degree. Sir, ye aapne common kaise liya? Samajh nahi aaya. Achha, yahan se root 3 x common le lenge to 1 bachega. Haan. Aur यहां से रूट थ्री एक्स कॉमन लेना मतलब रूट थ्री एक्स से डिवाइड करना,
है ना, ताकि दोबारा मल्टीप्लाई करो तो एक्स स्क्वायर बाई टू आ जाए, मतलब रूट थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड दोनों करना पड़ेगा फिर तो। हाँ रूट थ्री एक्स से डिवाइड कर दिया मैंने, ताकि रूट थ्री एक्स दोबारा मल्टीप्लाई करे तो एक्स स्क्वायर बाई टू आ जाए। यहाँ से एक्स बाई टू रूट थ्री लिख सकते हैं। इनिशियल वेलोसिटी कैसे निकाल सकते हैं? रेंज का फॉर्मूला है यू स्क्वायर साइन टू थीटा बाई जी, यहाँ से निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से रेंज, हाँ सॉरी यू निकाल सकते हैं। किसी का इनिशियल वेलोसिटी आया क्या 40 रूट थ्री का हाफ पावर हाफ? सर यू की वैल्यू रूट 40 आ रही है। रूट 40, अच्छा हाँ साइन 60 तो रूट थ्री बाई टू होता है। हाँ से अपने टैन थीटा इक्वल्स यू आई बाई यू एक्स दिया, टैन थीटा इक्वल्स टू UY by UX clear. Is that a question? या ये doubt है? नहीं हमने दिया तो उससे कर सकते हैं। हाँ हाँ वहाँ से भी solve कर सकते हैं। वहाँ से two आ रहा है। वहाँ से initial velocity two आ रहा है। अच्छा theta 60 degree, ठीक है एक और method से कर लेते हैं फिर। Tan theta is equal to UY by UX. तो UY is equal to root 3 UX. इसके बाद क्या किया फिर? नहीं tan theta equals root 3 है ना, तो root 3 by UY by UX equals root 3 by one. हाँ. Then. तो UY root 3 ले लिया, UX 1 ले लिया. नहीं नहीं ऐसे नहीं कर सकते, ये रेशियो है ना, ये रूट थ्री बाई वन भी हो सकता है, टू रूट थ्री बाई टू भी हो सकता है, थ्री रूट थ्री बाई थ्री भी हो सकता है, तो रेशियो को ऐसे नहीं कर सकते। टैन थीटा से हम साइन थीटा कॉस थीटा निकालेंगे तो करेक्ट आएगा, बट एक साइड पता होना चाहिए उसके लिए टू फाइंड द एग्जैक्ट साइड। ओके tan theta uy by ux का मतलब ये नहीं है कि ये वाला साइड uy हो गया ये वाला साइड ux हो गया, tan theta निकालने के लिए यूज कर सकते हैं बट ये हमें रेशियो देता है हमेशा, तो रेशियो में कॉमन वैल्यूज कैंसिल आउट हो सकती है। Okay, any questions about it up to here?